अरे यार मेरी कॉपी कहाँ खो गई। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ये कहाँ से आ गई? ये तो अभी नहीं मिल रही थी। मेरी माता ने बोली। इसकी कॉपी कैसे आ गई? ये तो मैंने छुपा दी थी। बच्चों इतना टाइम क्यों लग रहा है? होमवर्क लेके आओ। छुट्टी चलो होगी। बच्चों, लंच हो गया है। अब मैं होमवर्क लंच के बाद ही चेक करूंगा। ये फिर इसकी कॉपी इसके लुकाऊंगा। पास कैसे आ गई? कुछ भी हो जाए, आज इसको मार खिला के रहूंगा। सब माता रानी की कृपा। भाई लाइक करो ऐसे वीडियो देखने के लिए। वेरी गुड बेटा। ये कैसे हो गया? इसका होमवर्क तो मैं खा गया था। कहाँ है होमवर्क? सर, मैंने तो होमवर्क किया था। तो उसको जमीन खा गई या आसमान निकल गया? अगर आप भी माता जी के सच्चे भक्त हो तो कमेंट में जय माता जी जरूर लिखें।